अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल आपके। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। तो आज हूँ मैं करीब लोग के साथ और स्टार्ट करते हैं अपने ब्लॉग को। तो इस चैनल पर मुझे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को और सर कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले मिले और आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो यार आज गर्मी बहुत ज़्यादा है और फुल जो है ना कड़कती हुई धूप निकली हुई है, चेक करें। और जो है ना पाँव नहीं रखा जा रहा, मैं ज़रा रख के देखता हूँ इधर और यहाँ वाली साइड पे। उफ भाई, उसके तो यार थोड़े थोड़े छाले बन गए। वो बाहर आया था अचानक तो भाग के, तो यार उसके तो पाँव बिना हल्का हल्का हो गया। तो जिस तरह ना फूल जाता है इस तरह काला काला निशान बन गए उसके पाँव के ऊपर। तो यार आप ना सोच रहे होंगे कि ना फिर से कोई ना नई जगह ये है। तो रोज़ जो है ना हम नई जगह पर आ रहे हैं, कभी कबूतर सेटअप पर, कभी कहीं कभी कहीं। तो यार इस जगह पे जो है ना वो मैं एक काम से आया था, ठीक है ना। तो वो मैं अभी आपको बताता हूँ। यार जहाँ पर हम आए हुए हैं ना, पहले जहाँ पर हमने अपना सेटअप वगैरह रिलीज किया है, ये वो जगह नहीं, इससे 1 घंटे का ये पर सफ़र है। तो इधर जो है ना, इधर से जो ना यार वो भाई हमारा दाना लेते हैं। ये भी हमारे रिश्तेदार का घर है। इधर जो ना तोड़े वगैरह बाजरे के उतरते हैं, इधर सेलिंग वगैरह होती है। तो वो वहाँ से इधर आकर ले लेते हैं तोड़े बाजरे के। तो वो यार हम लेने आए हुए हैं और हमें जो ना घंटे 2 हो गए हुए आए हुए। तो जो ना भाई जो है वो अंदर बैठे हैं, हमारा कज़न जो है जिसने बाजरा अपने सेटअप पर लेके जाना है, क्योंकि जानवर काफ़ी ज़्यादा। तो माशाल्लाह फिर जो है बाजरा भी जो है ज़्यादा लगता है। तो इधर जो है बाजरे की सेलिंग वगैरह होती है। तो मैं यार यहाँ पर आया था तो ना इधर मेरा एक छोटा मुझे कज़न मिला और उसने एक मुर्गा रखा हुआ, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। और जो ना वो बहुत ही अच्छा है यार। इसको बुलाओ यार, इधर आओ, जल्दी आओ जल्दी। इसने यार वो मुर्गा रखा हुआ, इधर छाँव में आ जाओ, गर्मी बहुत ज़्यादा है। हाँ तो यार ये वो बच्चा छोटा सा जिसने इधर वाली साइड पे, यार ये वो छोटा सा बच्चा है जिसने ना ये मुर्गे अपने पास रखे। आपको जानों की आवाज़ें आ रही होंगी। तो ना यार जब हम आए हैं तो इसको यार बहुत ज़्यादा शौक है ना, ये टिकटॉक वगैरह पे देखता है, जो कि ना लोगों ने ना कील ब्रीक वगैरह किए होते अपने मुर्गों के। तो जो ना इसके मुर्गे के ना काफ़ी ज़्यादा कील बड़े हुए थे। तो इसने मुझे कहा यार मुझे ब्रीक करके दो, नोके बना के दो मुझे। तो जो ना इसको यार हमने नोक बना के दिए मुर्गे के कीलों के। और पहला एक्सपीरियंस हमारा भी, क्योंकि हमारे मुर्गे के अभी तक जो है वो कील बड़े नहीं हुए। जब हमारे भी होंगे तो हम भी करेंगे। तो हमने इसके कील यार बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हो गए और बड़े बड़े कील हैं, फुल भयानक लगते हैं। तो इसको जो है ना हमने करके दिए जब कील, तो यार ये तो काफ़ी ज़्यादा खुश होने लगे। तो हो खुश के नहीं, बहुत कहता बहुत यार। चलो यार अब आपको दिखाते हैं जल्दी जल्दी से जाके मुर्गा भी दिखाते हैं। आपको बताते हैं कौन सा यार ये देखें, ये गोल्डन मिस्री है, देसी मुर्गा, सील नहीं है। क्योंकि यार ये जो ना कहता है सील जो है ना वो शौक नहीं सही। तो मैंने कहा यार ठीक है, इसने रखे और मुझे पता भी नहीं था कि यार इसने मुर्गे रखे हुए। मैंने अचानक देखा तो फिर यार मुझे पता चला। ये देखे पहले फिरता हुआ, आप देख लें, ये डरते बहुत ज़्यादा। ये मुर्गी देखे बेचारी, इसकी क्या हालत हुई हुई है। निकालो यार इसको बाहर, यहाँ से डर बहुत ज़्यादा रहे हैं। निकालो निकालो निकालो। हाँ ये रहा, पीछे हो जाओ थोड़ा सा, गर्मी से इसका बुरा हाल हो रहा है। ये देखें, इसको यार पानी डालो जाके जल्दी से, जल्दी ले आओ। हाँ इधर से टूटी से ठंडा पानी भर लो, ठंडा है, पहले चेक करो। ले आओ अंदर से यार, किचन से पानी लेने जा रहा है अपना ठंडा। तो उसके बाद इसको पानी डालते हैं, उसके बाद यार आपको दिखाते हैं। तो और आपने यार कमेंट में लाजिम बताना कि इसकी जो ना कील को मैंने सही ब्रीक किए हैं या एवी फजूल में टाइम वेस्ट किया है। मुझे तो यार बिल्कुल बेहतरीन लग रही है और काफ़ी जो ना अच्छे तरीके से मैंने तराशिया में अभी आपको दिखाता हूँ यार जल्दी से। पहले पानी डालते हैं, डर थोड़ा सा रहा है। चलो यार पकड़ के दिखा देते हैं। तो पानी पीता है ना, हाँ पानी रख दो इनके आगे, पानी पीता है तो पानी पीते भी दिखा रहा है। चलो पीछे हो जाओ। ये देखें यार फौरी पानी पीने लग गए हैं, काफ़ी देर के खुले हुए हैं यार। ये सारा दिन खुले रहते हैं क्योंकि ना यार इनकी छत जो है ना वो काफ़ी ठीक है, इधर बिल्ली वगैरह नहीं आती। और एक ये देखें यार माशाल्लाह इधर लगा हुआ है एक पौधा लगा हुआ है। ये कौन सा पता नहीं यार, खजूर का ये वाला पौधा, ये अच्छा ये, और ये कोई खजूर वाला नहीं है। ये कौन सा है, ये वाला, इसका भी नहीं पता। ये जो यार ये नींबू का है ना। ये यार उधर भी हमारे लगा हुआ है जहाँ पर जिस सेटअप पर हम आए, मैंने आपको दिखाया था वो यार नींबू वाला था, जो जिसका मैंने आपको कहा था यार आपने गैस करना है। वो भी नींबू का जो था पौधा था, और ये वाला भी जो है नींबू का पौधा। ये देखें अब यार इन्होंने पानी वगैरह पी लिया, ये पी रहे आराम से, थोड़ा बहुत और पीते हैं। उसके बाद यार आपको कील चेक करवाता हूँ। इसको मैंने ना आराम से इधर शाम में ना इधर बैठ के लिटा दिया यहाँ पर। इसने आते साथ यार मुझे पहले अपना मुर्गा दिखाया और इसने यार मुझे कहा कि मुझे ना कील ब्रीक करके दो। मैंने ना यार इसको कील ब्रीक कर दी है। इधर आराम से इसको हमने लिटाया और आराम से इसे लेट गया, जिस तरह ज़िबा करने के लिए लिटाते हैं उस तरीके से जो ना यार ये आराम से लेट गया। तो फिर जो है ना हमने इसके कील वगैरह ना ब्रीक कर दिए। तो आसानी वगैरह से इसने करवा भी ली। कलगी देखें यार इसकी कितनी ज़्यादा बड़ी है, ये देखें। और नीचे वाले पत्ते भी देखें,
सीलों के तो नज़र भी नहीं आते। हाँ प्योर देसी है ये नहीं कि मतलब कि दूसरे जो होते हैं फिर रहे होते हैं वो नहीं है ये। हाँ ये गलियों में नहीं, ये गांव से इन्होंने मंगवाया हुआ है और फुल जो है ना प्योर। थोड़ा थोड़ा चुटकी में भी लगा हुआ है। हाँ ये इसकी में मेरे पास थोड़ी वीडियो पड़ी शायद नहीं है, नहीं है। मैंने तो देखा यार पहली बार, वो और था कोई जिस चुटकी पर था, ये नहीं है ना। अभी यार बारी आपको इसके कील दिखाने के, दूर दूर से तो नज़र आ रहे होंगे। इसको यार आप पकड़ो तो यार इसका फेस देखिए कितना जो है ना बड़ा और खौफ है। कलगी देखिए कितनी बड़ी है यार इसकी, कितनी प्यारी भी, सॉफ्ट सॉफ्ट सी पत्ते भी देखें। अब यार इसकी नलियों के फाइनली बारी है तो नलियों का शो करें, इसकी चेक करें। ये ना इसके कील देखें सही मैंने बरीक किए यार, आपने कमेंट में ना लाजमी बताना। दूसरा वाला भी दिखाओ फुल जो है ना इसके मोटे कील बहुत थे। अच्छा हुआ, ये ज़्यादा बेहतरीन हुआ मेरे हिसाब से। बेहतरीन है। हाँ अच्छी है यार नली, बस गुजारे लायक है लेकिन है ठीक है। तो ये देखें ना यार, आपने कमेंट में लाजमी बताना कि नली इसकी बिल्कुल जो है ना हमने ठीक तराशी है कि नहीं। फुल जो है ना नोके ही बनी हुई है एक साहब की। तो ये काफ़ी और खुश और था। से भी लड़ा है उसको भी हाँ ये मारेगा लाजमी, कील मारेगा। हाँ चलो यार इसको छोड़ दो यार। मेरा भला क्या ख्याल है कि ना बस अब इस व्लॉग की यार यही पेंड करते हैं। तो बस यही मैंने आपको दिखाना था यार, कितने प्यारे कील्स इसके तराशी हैं और बड़े भी काफ़ी हैं। तो यही मैंने आपको दिखाना था। ये क्या था यार, मुझे व्लॉग मिला तो मैंने इसलिए स्टार्ट किया इसकी वजह से सिर्फ। तो बाकी यार ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी सेट कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिले और आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।